तो आज तो ये बिल्ली हमारे कबूतरों को खाई जाती है अगर हम इसे सही टाइम पे नहीं देख पाते तो आज के दिन की शुरुआत होती है और हम देखते हैं हमारे पीछे वाली छत पे बिल्ली बैठी हुई है। फिर हम सोचते हैं क्यों ना इस बिल्ली को मजा चखाया जाए, तो हम छोटा सा एक कंकड़ का टुकड़ा ले लेते हैं और इस बिल्ली को भगा देते हैं, क्योंकि ये हमारे कबूतरों के चक्कर में यहाँ पे बैठी हुई थी। जैसे ही हम 5-10 मिनट के लिए नीचे जाते वैसे ही हमारे कबूतरों का काम कर देती। गाइस आप लोग कमेंट करके जरूर बताना कि क्या हमने इस बिल्ली के साथ सही किया या गलत किया। ये बिल्ली हमारे पीछे वाली छत पे हर वक्त बैठी रहती है, बस इसी चक्कर में कि हमारा कोई कैच का कबूतर गिरे और ये उस कबूतर को खा जाए। फिर उसके बाद हम अपने नीचे वाले कबूतरों को बंद करके अपने सारे परंत कबूतरों को उड़ाने लग जाते हैं। और दोस्तों आप लोगों के साथ भी अगर ऐसा कुछ किस्सा हुआ है कि आपके कबूतर बिल्ली ने खा लिए हो, तो यार कमेंट करके जरूर से अपनी स्टोरी शेयर करना।